भारतवासियों नमस्ते। वनस्पति उपचार चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि मैं किसी न किसी रोग का घरेलू उपचार बताता ही रहता हूँ, इसी क्रम में आज मैं दमे के रोग के लिए एक उपाय बता रहा हूँ। ये जो है, ये लाल फूल वाले आँख के पेड़ की जड़ का छाल है। इसको छाया में सुखा लो और बारीक कपड़छन पाउडर करके 1-1 ग्राम सुबह शाम शहद से चाटने से दमे और सांस रोग में रामबाण लाभ होता है। धन्यवाद।